हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, माई नेम इस सुमानसी सैगल, आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे एक छोटे से प्रोसिस से हम अपने हेर्स को सिल्की एंड शाइनी बना सकते हैं, आपको जो इंडिडिजिन्स बताऊंगी वो आपको घर पे ही एविलेबल हो जाएंगे, तो स्टार्ट करते हैं कि बालो को सिल्की एंड शाइनी कैसे बनाया जाए इस हेरै पेक को बनाने के लिए हमको 2 बनाना चाहिए और थोड़ा सा हनी चाहिए बनाना को मैं मिक्सी में मैश करूंगी, उसके बाद मैं इसमें centimet मिक्स करूंगी, तो मैं स्टार्ट करती हूं बनाना को मैंने मैश कर लिया है अब मैं इसमें थोड़ा सा हनी मिक्स करूंगी अब दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करके हमारा हेर पेक रेडि है अब भी इसको बालों में एपलाई करेंगे और एपलाई करने के 50 मिनट तक बालों पर रहने देंगे तो आईए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि इस होम रेमिडी को हम कैसे बालो में अप्लिकेशन करेंगे इसके लिए मैं एक ब्रेश का यूज़ कर रहे हूँ ऐसी छोट-छोटी पार्टिंग करके इसको लगाते जाहिए बाद में हम इसको लैंध में अपलाई कर देंगे और तीन-चार बार लगाने के बाद हम इसको 10 दिन में या 15 दिन के गैप से लगाना शुरू करेंगे स्कैल्प के पास मेरा एप्लिकेशन हो चुका हुआ है अब मैं इसको लैंध पे लगाना स्टार्ट करूँ गी प्लैंध पे लगाने के लिए मुझे इसको हाथों में लेके अपलाई करना होगा हेर पैक बालों में लब चुका हुआ है अब मैं इसको 50 मिनट के लिए छोड़ दूँगी और 50 मिनट के बाद हम इसको वोश आउट कर देंगे 50 मिनट कम्प्लीट होने के बाद मैंने हेड वोश कर दिया है बालों को टावल ड्राइ करेंगे बालों कभी भी इस तरीके से रगड़ी है नहीं हमेशा इस तरह से स्कीज कीजिए अब मैं लैंद पर थोड़ा सा सीरम एप्लिकेशन करूंगी ताकि यह टैंगल फ्री हो जाए अब बालों को सेक्शन करके इनको टैंगल फ्री करेंगे बालों को कभी भी हम जब टैंगल फ्री करेंगे तो हमें हमेशा लैंद के नीचे से स्टार्ट करना है छोटे सेक्शन्स लेने हैं इससे क्या होगा कि हमारे बाल टूटेंगे नहीं और बहुत इसली सुलच जाते हैं अब मैं ड्रायर से बालों को ड्राय करूंगी बालों को बहुत जादा हीट नहीं देनी चाहिए इसलीए मैं ड्रायर का यूज कम कर रही हूँ बाकि इसके बालों को सुखाने के बाद मैं आपको इसकी फोटो से अपडेट कर दूँगी कि कैसा रिजल्ट रहा आप इसको ट्राय कीजी यह बहुत अच्छी रेमिडी है आपके बालों को सिल्की और शाइनी बनाने के लिए थैंक यू सो मच फॉर वचिंग मैं वीडियो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू सो मच गाईज